हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। और आज की वीडियो में आपको एक अलग ही तरह का टॉपिक के बारे में बताने वाला हूँ, इन्वर्टर के बारे में। तो नॉर्मली ऐसे वीडियो में नहीं बनाता हूँ, मैं जनरली मोबाइल के बारे में वीडियो बनाता हूँ, लेकिन आज मैं माइक्रोटेक का इन्वर्टर के बारे में बताने वाला हूँ, क्योंकि ये भी एक टेक्नोलॉजी रिलेटेड एक टॉपिक है। तो हमेशा आपको, जब भी आप लेते हैं, आपको हमेशा इंटेलीप्योर साइन वेव टेक्नोलॉजी का प्रोडक्ट लेना चाहिए, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी के लिए, मतलब आपके अप्लायंसेस के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। तो इसका मैं अभी करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग, लेकिन उसके पहले आपको बता देता हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। इसमें आपको सर्किट ब्रेकर मिल जाता है, ऑटो रिसेट है, CCRC टेक्नोलॉजी है, ये सब काफ़ी सारे टेक्नोलॉजी है जो कि आपके बैटरी के लिए प्रोटेक्शन देता है। और इसमें आपको 2 इयर्स का वारंटी भी मिलता है। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इंटेलीचार्ज पल्स टेक्नोलॉजी है। ये बैटरी को पल्स टेक्नोलॉजी के साथ चार्ज करता है, जिससे बैटरी आपका काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाता है। और इसको अभी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये आपको जनरली मार्केट में 4600 से 4500 से 5000 के बीच में मिल जाएगा। मुझे इसका जो प्राइस है, मुझे करीबन 4600 पड़ा। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं क्या है इसके अंदर और ये कैसा दिखता है। तो इसको एक हाथ से अनबॉक्सिंग करना थोड़ा मुश्किल है, इसीलिए इसको मैं अभी खोल देता हूँ। और इसको खोलने के बाद आपको इसका फ्रंट व्यू सब कुछ दिखाऊंगा। तो देखते हैं कैसा ये दिखता है। तो दोस्तों, ये है माइक्रोटेक का इंटेलीप्योर साइन वेव। इसको मैं अनबॉक्स कर चुका हूँ और आप देख सकते हैं इसमें आपको कुछ इंस्ट्रक्शन मिलते हैं। जब आपका मेंस ऑन रहेगा, जब चार्जिंग में होगा मेंस ऑन, उस टाइम ये लाइट जलेगा। उसके बाद जब यूपीएस मोड में होगा, यूपीएस जब आपका कंप्यूटर या उसको चला रहे होंगे, यूपीएस मोड ऑन करने से ये जलेगा। और जब बैटरी आपका चार्जिंग होगा, उस टाइम ये ब्लिंक करेगा। जब आप जिसका इतना लोड है उससे ज़्यादा अगर आप चला देते हैं, उसके बाद ये ब्लिंक करेगा और ओवरलोड होके बंद हो जाएगा। जब आपका बैटरी कम हो जाता है, बैटरी लो दिखाएगा। और ये ट्रिप है, जब आपका ट्रिप होता है तो इसमें आपका शो करेगा। और ये एक जो है बटन है, इसको प्रेस करने के ये आपको ऑपरेट करना पड़ेगा। जब इन्वर्टर आपका बंद हो जाता है, ये आपको ऑन ऑफ करना है, तो इसको ऑपरेट करके आप ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये था इसका अनबॉक्सिंग, और मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। इसके बारे में और एक ठो वीडियो आने वाला है कि ये कैसा काम करता है। और मेरे पास एक ठो लुमिनस का बैटरी भी है, तो उसका भी एक ठो रिव्यू करूंगा। और इस दोनों को कनेक्ट करने के बाद और एक ठो वीडियो बनाने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, और मैं मिलता हूँ आपको नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।